अब सर्दी खांसी को कहें बाय बाय। मेडिटेस सिरप के साथ एक खास फॉर्मूला से प्रिपेयर किया गया ये सिरप न केवल खांसी को शांत करता है बल्कि जुकाम, बुखार, स्मोकर कफ, वायरल और दमा को भी कम करने में मदद करता है। इस मौसम में मेडिटेस सिरप है आपके स्वास्थ्य का सबसे अच्छा साथी। तो आज ही अपने नजदीकी मेडिकल शॉप से मेडिटेस सिरप अपने घर ले आएं। मेडिटेस सिरप, योर सॉल्यूशन फॉर वेलनेस।